नमस्कार दोस्तों, आपका हेल्थ टिप्स प्लस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको सब्सक्राइब बटन दबाना है और नई वीडियोस की लेटेस्ट जानकारी के लिए बेल का आइकन पर क्लिक करना है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हेल्थ टिप्स प्लस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम जानेंगे कि हिचकी का उपचार नींबू के द्वारा कैसे करें। तो चलिए देखते हैं हेल्थ टिप्स प्लस। हिचकी के आने पर आपको नींबू की कुछ पत्तियां लेनी हैं, कुछ इस तरह की, और उन्हें साफ कर लीजिए। साफ करने के बाद इन्हें मुंह में रख करके चबाइए और जो रस निकले उसे चूसिए। तो इससे हिचकियां बंद हो जाती हैं और हिचकियों में राहत मिलती है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा, और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ रेड बटन पर जाकर के सब्सक्राइब करिए और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को दबाइए, प्रेस करिए। और अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिए, हमें नीचे कमेंट करिए और शेयर करिए कि हम इस तरह की छोटी छोटी वीडियो आप तक लाते रहें। धन्यवाद दोस्तों।